अरे बच्चों, आज एक ऐसी बात बताती हूँ जो आपको हिला देगी। पता है, जब तुम छिंक मारते हो तुम्हारी स्पीड एक चीता से भी तेज होती है। इमेजिन करो, एक रेस स्टार्ट होती, चीता और मुझ में चीता। रेडी सेट गो। मैं अच्छू, और चीता अभी भागा भी नहीं होता, मैं फिनिश लाइन क्रॉस कर लेती हूँ। तो बच्चों, अगले बार जब छिंक मारो, सोचना तुमने चीता को हरा दिया। साइंस है, थोड़ी फनी थोड़ी सनी। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना, वरना अच्छू।